पाघेल पांच में जन्म लयो है वेदन खूब बताई बोलो कालो है पढ़ाई। लोक माता अहिल्याबाई की कानो करे पढ़ाई बोलो कानो करे पढ़ाई। जिनको भारी हको जिनको भारी हको बोंदरा अतीत मानव तन की बोंदरा। जिनको भारी हको अतीत मानव तन की बोंदरा उनके हुम सादे जोतरा। राधे पर यार, राधे राधे। क्या बात है। इसी क्रम में ये 101 रुपए का पुरस्कार राधे परिहार खंडरा वाले, एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करें उनका। बहुत बहुत धन्यवाद है। उनके हुम सादे जोतरा हम तेरा कान लगाओ भी। रामजी लाल प्रजापति 51 रुपए का पुरस्कार दे रहे हैं भैया। एक बार जोरदार तालियां बजाओ उनके लाने। सबके आदि है तो कासा जी। क्या बात है भैया। मेरा भूल न जाना रखना सब कोई अहिल्याबाई।